बड़नगर तहसील इंगोरिया प्रशासन द्वारा ग्रामीण क्षेत्र में पहुंचकर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, राजस्व विभाग, स्वास्थ्य विभाग की संयुक्त टीम द्वारा सर्दी खांसी के मरीजों को ढूंढकर उन्हें दवाई किट वितरित की जा रही है और उनका स्वास्थ्य परीक्षण भी किया जा रहा है। इसके लिए एसडीएम ने गठित की बाढ़ धन्वंतरी टीम। बड़नगर इंगोरिया पुलिस प्रशासन द्वारा नायब तहसीलदार जीवनलाल मोगी एवं बीएमओ डॉक्टर प्रमोद अर्गल द्वारा ग्रामीण क्षेत्र में पहुंचकर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, पंचायत सचिव आदि के सहयोग से सर्दी खांसी बुखार के मरीजों को चिन्हित कर उनका स्वास्थ्य परीक्षण किया जा रहा है। साथ ही उन्हें दवाई की किट वितरित की जा रही है। जानकारी देते हुए नायब तहसीलदार द्वारा बताया गया कि हमारे द्वारा समस्त गाँव में पहुँचकर पुलिस प्रशासन, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, स्वास्थ्य विभाग, पंचायत विभाग की मदद से लोगों के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी ली जा रही है और उन्हें दवाई किट वितरित की जा रही है। इसके लिए बाढ़ दल और धन्वंतरी टीम द्वारा ग्राम जहांगीरपुर, बलेडी, दंगवाड़ा, इंगोरिया ब्लॉक के समस्त गांव में धन्वंतरी टीम और बाढ़ दल द्वारा सक्रियता से कार्य किया जा रहा है। हमारे खानदार साहब के साथ और हमारे खादी टीम के साथ हमने कुछ 8 से 10 गाँव को भ्रमण किया है। वहाँ पर हमने सभी ग्रामीण जन को साथ में हमने संदेश दी कि आने वाले जो त्यौहार इसमें ईद का है और उसी के साथ में जो अक्षय तृतीया है, वहाँ पर शादी विवाह वगैरह जो होते हैं, जो उनमें सबको हमने ग्रामीण जन को समझाइश दी कि अभी जो वरिष्ठ के निर्देश प्राप्त हैं उसमें हमको कहीं पे भी कोई शादी का आयोजन नहीं करना है। और साथ ही ईद में भी हमने सभी जो हमारे साथी हैं, गांव के लोग हैं, उनको सबको समझाया है कि ईद में भी हमको घर में ही वो त्यौहार मनाना है। मस्जिद वगैरह में या कोई भी धार्मिक स्तर पर हमको किसी प्रकार की भीड़ नहीं करनी। पंचायत स्तर पर जो है एक टीम गठित की है जिसमें हमारे महिला बाल विकास के सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं, हमारे स्वास्थ्य विभाग के आशा कार्यकर्ता हैं और पंचायत विभाग के जो हमारे ग्राम सचिव हैं और जो है रेवेन्यू विभाग के जो है हमारे पटवारी साहब हैं, उसमें सभी लोग। तो ये क्या है कि बाढ़ दल की टीम में काम कर रहे हैं। तो ये सर्वे कर देख के हर घर में अगर सर्दी जुकाम बुखार वाला संदिग्ध मरीज निकलता है तो उसको तत्काल जो हमारी जो किट बनी हुई है मेडिसिन किट, वो उपलब्ध करा रहे हैं। उस टीम को उपलब्ध कराने वाली जो टीम है उसका नाम जो है धन्वंतरी टीम रखा। धन्वंतरी टीम में जो हमारे सामान्य प्रशासन विभाग के लोग हैं, स्वास्थ्य विभाग के लोग हैं उसमें, और पंचायत विभाग के लोग, शिक्षा विभाग के लोग हैं। भाई इसमें ये है कि बेसिकली जो कोरोना का जो संक्रमण है उसमें सामान्यतः जो शुरुआती जो लक्षण होते हैं वो सर्दी जुकाम बुखार खांसी होते हैं। अब शासन ने ऐसी व्यवस्था की है, हमारे जिलाधीश महोदय, हमारे एसडीएम साहब महोदय ने ऐसी व्यवस्था की है कि विकासखंड बड़नगर में कोरोना के संक्रमण को रोकने के लिए अगर चैन हमें तोड़ना है तो सबसे पहले उन मरीजों को खोजना होगा जिनको सर्दी जुकाम बुखार खांसी है। और जैसे ही उनको पता लगता है सर्दी खांसी, वैसे हमारी जो धन्वंतरी टीम है वो आवश्यक जो दवाइयाँ वो उपलब्ध करा रही है। और उससे निश्चित ही मुझे भरोसा है और हमारे शासन को भरोसा है कि कोरोना के संक्रमण की वो संक्रमण जो की चैन है वो टूटेगी और इससे बहुत अच्छा बेनिफिट मिल रहा है। लोग हमें बता रहे हैं और अगले सप्ते में इसका रिजल्ट और अच्छे मिलेंगे। बड़नगर से विजय सोलंकी की रिपोर्ट। अपने शहर, गांव, कस्बे की हर छोटी बड़ी खबर को अपने मोबाइल पर देखने के लिए YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।